हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम जी। माशाल्लाह जी, सुबह सुबह की रौनकें देखें इस्लामाबाद कैपिटल सिटी की। ये जी हम जाते हुए जना एवेन्यू पे। माशाल्लाह बहुत जी, बहुत ही प्यारी एक्टिविटी है हमारे कैपिटल इस्लामाबाद की। बहुत मज़ा आता है, बहुत लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं हम। अल्लाह ताला हमारे शहर को और सदा बहार हुस्न और सलामती अता फ़रमाए। अल्लाह ताला मेरे देखने वाले जितने फ़ैन हैं, अल्लाह ताला उनको सदा बार खुश रखे, आबाद रहें। मेरे सब्सक्राइब यूट्यूब चैनल को लाज़मी करें ताकि मेरा जो यूट्यूब चैनल है जल्दी मोनेटाइज़ हो और मैं जितने भी अपने शहर की एक्टिविटीज़ हैं मैं आपके साथ शेयर करता रहूं। तो ये देखें जी, माशाल्लाह न्यू बिलू एरिया इस्लामाबाद, बहुत प्यारे माशाल्लाह यहाँ पे जो हैं टावर्स बने हुए हैं। मुलाहिज़ा करें जी माशाल्लाह। ये जना एवेन्यू पे हम जा रहे हैं जी F10 की तरफ, F10 मरकज़ की तरफ। बहुत प्यारा माशाल्लाह सामने फातिमा जनाब पार्क। ये जी न्यू बिलू एरिया, बड़े बेहतरीन बड़े अच्छे टावर्स बने हुए हैं, पार्क टावर्स। मुलाहिज़ा करें इस्लामाबाद, ये हैं जी माशाल्लाह टावर्स। वेरी ग्रेटफुल, एंजॉय करने वाला मौसम है इस्लामाबाद का। ये जी मैं ख़ुद आपकी खिदमत के लिए सफ़र में रवां दवां। बहुत मौसम प्यारा है माशाल्लाह जी। ये जी F9 पार्क सामने, ये मैकडॉनल्ड्स। F10 की तरफ जा रहे हैं हम जना एवेन्यू पे। ये जी कलमा चौक। अब हम आगे F11 मरकज़ की तरफ जा रहे हैं जना एवेन्यू पे। बहुत अच्छा मंज़र पेश करते हुए हमारा कैपिटल इस्लामाबाद। मेरे तमाम सुनने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अल्लाह ताला आपको सलामती अता फ़रमाए, देखने वालों को अल्लाह ताला खुश और खुर्म रखे। बहुत प्यारा व्यू है जी माशाल्लाह। देखते जाएं जी, F11 की तरफ हम जा रहे हैं, F11 मरकज़ की तरफ जा रहे हैं जी। नाज़मुद्दीन रोड आ गया जी, बहुत प्यारा व्यू।